अगर आपके मोबाइल का बैक ग्लास क्रैक हो गया है, तो टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। अब आपके पास दो ऑप्शन है। पहला, सर्विस सेंटर जाओ और ओरिजिनल बैक ग्लास लगवाओ, लेकिन वो काफ़ी महंगा पड़ेगा। दूसरा ऑप्शन, लोकल शॉप से कॉपी बैक ग्लास लगवाना, लेकिन वो चीप क्वालिटी का होता है और बार बार क्रैक होता रहेगा। इससे बढ़िया, आइए हमारी मोबाइल शॉप पर और अपने मोबाइल के बैक पर प्रीमियम 3M लेदर स्किन लगवाइए। हमारे पास मिलती है मल्टीपल डिजाइन्स और अलग अलग क्वालिटी की स्किन्स। स्टाइलिश लुक और प्रोटेक्शन दोनों एक साथ। तो क्रैक्ड बैक ग्लास को भूल जाओ और अपने फोन को दो एक नया स्टाइलिश लुक। सिर्फ AW मोबाइल शॉप पर।